मेरी मम्मी कहती है घमंड तो रावण का भी नहीं टिका, और वो बात मैं भी बिलीव करता हूँ कि बस ईगो घमंड नहीं रखनी चाहिए। दैट यू नो आप गलत नहीं हो सकते, आप गलत हो सकते हो और आपसे बेटर कोई और काम कर रहा है, आपसे बेटर कुछ और हो रहा है लाइफ में, कहीं ना आपसे कहीं तो बेटर हो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ हो रहा है। बेटर हो रहा है। तो आपको ये नहीं सोचना चाहिए कि आप ही बेस्ट हो। आप ब्रह्मांड के सेंटर नहीं हो। आप भी गलतियां कर सकते हो, आप गलती करोगे, आपकी गलतियां होंगी, आपको एक्सेप्टेंस होनी चाहिए कि आप सही नहीं हो। यू ऑल्सो सक, In लाइक view of that- एवरीबॉडी सक्स।